खांसी, जुकाम और बुखार का घरेलू रामबाण उपाय। सामग्री: शुद्ध शहद, काली मिर्च पिसी हुई। विधि: 1 चम्मच शुद्ध शहद लें, उसमें 1 चुटकी पिसी हुई काली मिर्च मिलाएं। इस मिश्रण को बिना पानी के धीरे-धीरे जीभ पर चटाएं। इसे लेने के कम से कम 1 घंटे या आधे घंटे बाद पानी पिएं। लाभ: खांसी में आराम, जुकाम में जमी हुई कफ ढीली होती है, गले की खराश कम होती है, सर्दी बुखार के लक्षण धीरे-धीरे कम होते हैं। सेवन विधि: दिन में 2 बार, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले या बीच में दिन में भी ले सकते हैं। सावधानी: 1 साल से कम उम्र के बच्चे को शहद न दें। अगर तेज बुखार 2-3 दिन से ज्यादा रहे तो डॉक्टर को दिखाएं।